ये देखो काई की मैग्नेटिक हिल यार, गाड़ी तो पीछे जा रहा है। तो नीचे तो यही है ना, तो नीचे तो आएगा ही आएगा, ऊपर जाना चाहिए ना। ये तो बकवास है ये तो। भाई सांस फूल गया ना, तो भाई लेने के देने पड़ जाएंगे यहाँ पे। सांस फूल रहा है। सो गाइस अभी हम जा रहे हैं ऊपर, वहाँ पे टॉप में, तो वहाँ जाएंगे, वहाँ का नज़ारा भी मैं आपको दिखाता हूँ। तो यहाँ जाना पड़ेगा आराम आराम से, कोई रश नहीं, क्योंकि भाई सांस फूल गया ना, तो भाई लेने के देने पड़ जाएंगे यहाँ पे। ओए हो सांस फूल रहा है, रुक जाओ। सिर ना दर्द कर रहा है यार। हो एक मिनट यार। हो तो ऐसा कुछ है यहाँ का नज़ारा। यहाँ पे मंदिर है। यहाँ हम ऊपर की तरफ आ रहे हैं, वहां से नीचे से ऊपर यहाँ है। सांस फूल गया, दो जने यहाँ पे रेस्ट कर रहे, चंद्र भैया उधर। ओह सिर ना हैवी हैवी सा हो रहा है। टॉप दिख रहा है जो पत्थर, तो वहाँ जाएंगे। वहाँ तक वैसे कम से कम लोग जाते हैं, क्योंकि यहाँ से जाना पड़ता है ट्रैक करके। जाते ही नहीं है, और लोग जाते ही नहीं है, हिम्मत ही नहीं पड़ते लोगों का। नीचे ही हाल है। तो पिछले साल में आया था, मैं नीचे रुका था, अभी नहीं चढ़ ही गए नहीं पाया। तो मेरा टारगेट था कि अगले साल में ऊपर जरूर तक। चढ़ूंगा। तो हमारा फर्स्ट टाइम है, फर्स्ट टाइम में चलो कर रहे हैं ये। मैं सेकंड टाइम में चढ़ रहा हूँ भैया के बदौलत आराम करते करते वो नीचे से यहाँ तक कम से कम 5-6 बार हम रेस्ट कर चुके हैं। जो आपको मैंने नीचे से ग्लेशियर दिखाया था ना, ये वो है ग्लेशियर। देखो इतनी नज़दीक आ गए हम। और ऊपर जो वो ये देखो, एक पत्थर दिख रहा है टॉप में, वहां तक जाना है। आने का फायदा ये है इस साइड से। ग्लेशियर के आसपास पहुंच गए हम लोग। क्यों ओ भाई साहब, सिर ठीक है? सिर हाँ थोड़ा तो भारी हो रहा है। हाँ मेन ध्यान देना सिर पे, ठीक है? सिर ज़्यादा अगर पकड़ने लगेगा भारी है या चक्कर आने लगेगा ना, रेस्ट, बस रेस्ट करना, बस थोड़ा सा। चढ़ने लग रहा हूँ। वो देखो पॉइंट। और ये वाला स्टोन था जो नीचे से दिख रहा था। फाइनली पहुंच गए दोस्तों। मैं आपको यहाँ से दिखाना चाहूँगा, ये वाला स्टोन था। ओह पहुंच गए। हाँ थोड़ी देर में यहाँ पे रेस्ट करूँगा। नीचे गिर गया ना भाई, मैं थोड़ा रेस्ट करूँगा। पानी पीता हूँ मैं थोड़ा सा पहले। सो गाइस ऊपर से नीचे तक आ गए, सबसे पहले बहुत दिक्कत हुआ।
हम दोनों सबसे पहले पहुंचे, पर यार शहर यहाँ पे हो गया। चले फिर नीचे, चलो। सो पहुंच गए हम लोग अपने बाइक के पास। तो दोस्तों अभी फाइनली हम यहाँ से निकल चुके हैं खारदुंगला से, क्योंकि काफ़ी टाइम हो गया यहाँ पे और अभी रश होने लग गया है। तो सही किया हमने कि हम थोड़ा सुबह आए, यहाँ पे रश कम था। तो अभी बाइकर्स लोग बहुत ज़्यादा आए, तो रश काफ़ी हो गया है यहाँ पे, और हमें तो अभी काफ़ी आगे तक निकलना है। तो दोस्तों यहाँ पे अभी काम चला हुआ कुछ। अच्छा डबल हो रहा है। अच्छा अच्छा, कितना टाइम लगेगा अभी यार? 20 मिनट और लगेगा। सो गाइस यहाँ पे अभी ट्रैफिक लगा हुआ है। ट्रैफिक आप देख सकते हो लंबा चौड़ा, और यहाँ पे भी ट्रैफिक लग चुका है। और हम यहाँ पे आराम फरमा रहे हैं, और हमारे साथ हमारे भाई। आपका नाम क्या है? विक्रम। हेलो, मिल के अच्छा लगा। तो विक्रम भाई यहाँ पे ट्रैफिक रोकने का काम कर रहे हैं। तो बहुत दूर से आया है यार काम करने के लिए, वेस्ट बंगाल से। और इन लोगों के कारण ही ये जो रोड है ना, हमको ये सुविधा मिल रहा है चलने के लिए। हम व्हीकल्स लेके जा सकते हैं, आराम से घूम सकते हैं। तो ये जो रोड में काम कर रहे हैं सारे इन वर्कर्स के कारण ही है। तो आप लोग भी सिर्फ काम नहीं, पर देश को भी एक अच्छा सेवा कर रहे हो। प्राउड करो उसमें। ठीक है सर दादा। वो देख रहे हो ट्रैवलर्स, भाई साहब अंधाधुन। वो फिर जी हम पहुंच गए हैं ले खलसी के लिए। इस साइड पीछे आ जा। जो मेरे आसपास के एरियाज है ना, ये सारे मिलिट्री एरिया है। देखो जी, टैंकर्स, वॉल ऑफ फेम। वाह। सो दोस्तों हम लोग पहुंच गए हैं मैग्नेटिक हिल। सो आगे चलते हैं और आगे देखते क्या होता है। मैग्नेटिक हिल ये है, कुछ खास नहीं है। ये फौजी भाई अपना जिप्सी को ट्राई कर रहे हैं। ये कहते हैं कि भाई मैग्नेटिक हिल है, अगर इस रोड पे जाके अगर आप न्यूट्रल करेंगे गाड़ी, तो गाड़ी नीचे नहीं ऊपर आएगी, पर ये जिप्सी पीछे आ रहा है। चलो अब न्यूट्रल करते गाड़ी, अब देखते हैं। लो जी, छोड़ दें छोड़ दें छोड़ दें। ये देखो काई की मैग्नेटिक हिल यार, गाड़ी तो पीछे जा रहा है। लो न्यूट्रल कर दिया ना, अब देखना मैंने छोड़ दिया। ठीक है ठीक है, अब देखते कहाँ जाता है। चल आगे आगे चल के पीछे चल। कहाँ चल? पीछे जा रहा देखो। तो पीछे जा रहा है। इस तरफ होता है मैग्नेटिक हिल, बाबर लिखा है। हाँ जी, बाबर मैग्नेटिक हिल का इस तरफ होता है। वहाँ से अब न्यूट्रल करो, इस तरफ आएगा। तो ढाल के ढाल है उसके। तो नीचे तो यही है ना, तो तो नीचे तो आएगा ही आएगा, ऊपर जाना चाहिए ना। तो बकवास चीज़ है भाई। ये तो बकवास है, ये तो सारा मिथ है। ओके चलो चलते हैं। ठीक है। ओ यार बकवास है मैग्नेटिक हिल तो यार। ये तो नीचे है, तो जाएगा जाएगा नीचे भाई। ग्रेविटी नाम की भी कोई चीज है कि नहीं है? पहाड़ तो सारे बंजर है यहाँ पे, जमीन सारे बंजर है। घास कहाँ से ले आए? ये कहीं बाहर से लाया होगा, मेरे को ऐसा लग रहा है। बाहर से मतलब जहाँ पे थोड़ा सा हरियाली है, घास घूस है, वहीं से लाया होगा कहीं से। मुझे ना फील हो रहा है कि बॉडी में पानी की कमी। ओ मुझे पानी पीने की ज़रूरत है बहुत ज़्यादा है यार बॉडी में ना। मुझे फील हो रहा है कि डिहाइड्रेशन वाली फील हो रही है, पानी की कमी फील हो रही है मुझे। दोस्तों बस चल ही रहे हैं, दिल मांगे मोर। रोड ऐसा सही है ना भाई, बाइक भगाने का एक नंबर मज़ा आ रहा है भाई। एक दिक्कत है, ये ऊपर देख रहे हो धूप, इससे सुबह तो ठंड हो रही थी, वार्मर वगैरह लगा के आए थे, फिर रास्ते में निकाल दिया सारा कुछ, फिर भी गर्मी हो रही है। वहाँ देखो उस पत्थर के ऊपर एक तोप रखा हुआ है, दिख रहा है? यहाँ पे भी एक वेपन।
पहले यूज़ होता हो, अब तो शो पीस है। कलसी पहुंच गए हम लोग। गर्मी है यहाँ बहुत ज़्यादा यार। इत्थे से अंदर ओहो। नमस्कार मामा जी, क्या हाल चाल है? नमस्कार मामा जी, क्या हाल चाल है?